हाय फ्रेंड, आज हम सीखेंगे माइक्रोटेक इन्वर्टर की मॉसफेट चेंज करना। अगर कोई उड़ी हुई मॉसफेट आती है तो आप उसको कैसे चेंज करेंगे। सबसे पहले आप उसके नट बोल्ट को खोल लें और नट बोल्ट को खोलने के बाद आप उसको सोल्डिंग आयरन से हीट करके, और अगर उस पर मॉसफेट के ऊपर अगर आप रंगा लगाकर उसको हीट करेंगे, काफ़ी हीट करेंगे तो ये आसानी से निकल जाती है। वरना लोग काफ़ी वक्त लगा देते हैं उसे मॉसफेट निकालने में, और कितने लोग उसके प्रिंट भी उखाड़ देते हैं। सबसे आसान ट्रिक ये है कि आप बस मॉसफेट को थोड़ा सा हीट कीजिए और उस पर थोड़ा सा रंगा लगाकर उसे थोड़ा सा हल्का सा पुश कर दीजिए या हल्का सा किट को जंप कर दीजिए। मॉसफेट अपने आप नीचे चली जाएगी और आपका रांगा भी क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद आप उसमें आराम से मॉसफेट लगा सकते हैं, और मॉसफेट लगाकर आप फिर उसको अच्छी तरह से कस दें। क्योंकि दोस्तों, अगर हीट सिंक में आपकी मॉसफेट अगर पूरी टाइट नहीं कसी रहेगी तो आपकी जो मॉसफेट लूज होगी वो शॉर्ट कर जाएगी और उससे पूरा किट शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर सबसे बड़ी बात यही है कि जो भी आप मॉसफेट कसते हैं हीट सिंक पर, उसे आप काफ़ी मजबूती से कसें, वहाँ पर कोई लूज कनेक्शन नहीं चाहिए। और उसके बाद धीरे धीरे आराम से तीनों पिन को सोल्डिंग करेंगे, और तीनों पिन को सोल्डिंग करने के बाद पूरी तरह से जब हम उसे कंप्लीट कर देंगे तो अगर उसके पैरेलल में दो जेनर भी हैं, उस जेनर डायोड को आप निकाल सकते हैं और उसे काट सकते हैं। अगर इसके बाद अगर इस इन्वर्टर में अगर बाइसिंग नहीं आती है तो जिससे हम बाइसिंग चेक कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमारी बाइसिंग आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बाइसिंग दिख रहा है, और बाइसिंग दोनों में एक समान आ जाती है तो आपका सब ओके है। आप इसको इन्वर्टर में डालकर इसे सेट कर सकते हैं। अगर किसी के बाइसिंग, एक चैनल की बाइसिंग कम और एक चैनल की ज़्यादा आती है तो दोस्तों मैं थोड़ा सा आगे बताऊंगा कि अगर बाइसिंग कम या ज़्यादा आती है तो आप रेजिस्टेंस को चेंज कर सकते हैं, जिसमें 100 ओम्स की रेजिस्टेंस है। सभी रेजिस्टेंसों के में लगे हुए हैं जिससे उसकी गेट पर बाइसिंग दी गई है, तो आप उन रेजिस्टेंसों को चेंज कर दें। और उसके बाद भी आपकी बाइसिंग अगर कम या ज़्यादा आती है तो आप सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि उनके बाइसिंग देने वाले 4 ट्रांजिस्टर हैं। चारों BC 147 या BC 547 है, कोई भी आप लगा सकते हैं। तो उन चारों पर दोनों का कलेक्टर पर आप बाइसिंग चेक कीजिएगा। जो अगर कलेक्टर पर दोनों में बाइसिंग अगर कम या ज़्यादा आ रही है तो आप उन ट्रांजिस्टरों को निकाल कर उनके जगह पर दूसरा ट्रांजिस्टर रिप्लेस कर दीजिएगा, तो आपकी बाइसिंग ओके हो जाएगी और आप फिर उसे सेट में कर सकते हैं। उसके सेटिंग कर कर उसे कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें बाइसिंग कम या ज़्यादा आ रही है तो यहाँ पर हम उस ट्रांजिस्टर को निकाल रहे हैं। चारों ट्रांजिस्टर को निकाल कर उसके जगह पर हम दूसरा ट्रांजिस्टर रिप्लेस कर देंगे। इससे आपकी बाइसिंग काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और दोनों ट्रांजिस्टर पर जब आप चेंज करते हैं तो उसकी बाइसिंग एक बराबर होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात यही है कि अगर यहाँ पर अगर आपका बाइसिंग सही नहीं होगा तो आपका किट चेंज करने में, मॉसफेट चेंज करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि फिर आपकी मॉसफेट शॉर्ट कर जाएगी तो, या फिर शॉर्ट सर्किट होगी, या फिर कोई एम्पियर ज़्यादा खाएगा। तो सबसे बड़ी बात यही है कि आपको बाइसिंग अच्छी तरह से देखना होगा और उसके बाद आप बाइसिंग को चेक कर सकते हैं। उसके बाद बाइसिंग ओके होगी तो आप उसे किट को बॉडी में लगाकर माउंट कर दीजिए और सारे कनेक्शन कर दीजिए, सारे जैक लगा दीजिए, आपका इन्वर्टर ओके हो जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों। अगर और कुछ भी जानना हो तो आप कमेंट में लिखें, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद दोस्तों।